यूज एयर बाय टू मेथड्स, वाया नॉस्ट्रिल और सेकेंड इज स्किन, राइट? सो वाया स्किन यू कैन ओपन द स्किन, द होल स्किन इन द ओपन एटमोस्फियर अराउंड सनराइज और अराउंड सनसेट. ओके, देन यू, देन योर सेल्स और पोर्स ब्रीथ, है ना, ब्रीथ एयर थ्रू द एटमोस्फियर. And during this time, you wear a cotton minimum clothes. Maximum skin exposure to the atmosphere. Then only you can benefit it by air therapy, by air. In the ancient time, there is an area. In which, by which you, the person or Maharanis can see the whole crowd, like fort or kilas, you see anytime, hai na? You will see. So you can see the Maharani see the whole like in a small by small jharokha, a Maharani can see the whole crowd over public, but the public can't see the क्वीन और एनीथिंग, है ना, एनी पर्सन जो वहां पे खड़ा है उसको नहीं देख सकते. सो ये इस तरह बनाए जाते थे कि द पर्सन हु वाज स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ द झरोखा लाइक नेकेड, देन द एयर फ्लोज एंड कम टुवर्ड्स द पर्सन इज टोटली फ्रेश, है ना, प्योरली फ्रेश एंड heal throughout your body. So is tarah ka abhi, now the culture is different, right? Because we don't have this type of spaces or air right now, or and polluted air also. So we can try best for sunlight. When we take sunlight indirectly, we also contact with the air, you know, and we heal ourselves by air. And by this, we can also advise, like during in the night, you can wear a loosened cotton minimum clothes, so that your internal organs feel free and just clean ho sake, viral or bacterial free ho sake. Then other portion is breathing, like through breathing. So breathing should be conscious and abdominal. Pranayam to bahut baad mein aaya. Sabse pehle hamara jo breathing style tha wo deep breathing, while you inhale your stomach moving outward and while you exhale your stomach moves inward, you know. Swaas lenge pehle to aapka diaphragmatic breathing hoti hai, jise hum simply abdominal breathing kehte hain. Diaphragmatic breathing is while you deep inhalation, diaphragm niche jayega, push lower downward, so that abdomen expand outward position, bahar ki taraf aayega, jaise child breathing hoti hai. And jab hum exhale karenge to pehle stomach in karenge to hum pura ka pura exhalation karenge. ठीक है, सो ये ब्रीदिंग पैटर्न दिन में बहुत बार होना चाहिए. कॉन्शियस डीप एब्डोमिनल ब्रीदिंग, कॉन्शियस ब्रीदिंग की ऑलवेज ट्राई टू फील योर ब्रीदिंग अराउंड योर नॉस्ट्रिल, राइट? बहुत कुछ नहीं है इसमें, तो दिस इज ऑल अबाउट द एयर थेरेपी, जस्ट अ ब्रीफ एंड फुल एक्सप्लेनेशन, है ना. सो सेकेंड इज स्पेस थेरेपी, जो हमने फास्टिंग थेरेपी में कवर किया, right? And one more space therapy is like what you said universe reflect you as a whole, right? So this is the spiritual talk also, ki jo aap bolte hain, jaisa aap dusre ke liye bolte hain, waisa hi universe aapko wapas karta hai. The more you give, the more you receive. Ye ek phrase main padhte padhte itna mehengi doctor ho gayi, right? मतलब लखनऊ का सबसे महंगा सेटअप है हमारा. सो नेचुरोपैथ चलाना बहुत मुश्किल है, राइट? तो 80,000 to 1,00,000 हमारे मिनिमम एक्सपेंसेस है मंथली, राइट? तो इतने बड़े खर्चे पे कभी कभी बहुत प्रेशर होता है. सो आई ऑलवेज चैंट
द मोर यू गिव द मोर यू रिसीव. आप जितना देंगे, क्योंकि मैं दे क्या रही हूँ, थेरेपिस्ट को दे रही हूँ, है ना, आई गिव थेरेपिस्ट स्टाफ, तो इतने लोगों का वेलबींग हो रहा है राइट मेरे से जुड़े हुए. सो वो आता है बाय गॉड ग्रेस, कहीं से भी आए, है ना. बट स्टिल ये 7 ईयर से ये बहुत बड़ा प्रेशर, इट्स अ ह्यूज प्रेशर कि 80,000 मिनिमम जाता है हमारे जेब से, समटाइम्स पर्सनली भी जाता है. ओह ओके जी. बिकॉज नेचुरोपैथी, बिकॉज नेचुरोपैथी फॉर पेइंग मंथली सैलरी एंड मेंटेनेंस फॉर योर क्लिनिक. 30,000 is the rent of my clinic, and because the area is 3,000 square feet, and electricity bill, staff, seven staff members, so salary goes up to 35,000 at least, because 8,000 is minimum salary for everyone. So 8,000 plus incentives, yeah, extra timings, yeah, aisa kuch. And for maintenance of geyser because of warm water and mud. Purchasing ये सब तो oil तो see costing is much more. It is very difficult to run naturopathy center in day care program. Indoor hospitals are running good, है ना, वो अच्छा कमा रहे हैं, है ना, because indoor public ना आपको admit हो गई और आपने एक अच्छा package उनको दिया, एक handsome package. But we don't have the facility of the IPD indoor hospital. So if a patient, number of patient is increasing according to climate, like March to October, it's a good climate for naturopathy treatment, then the maintenance also increases very बहुत तेजी से बढ़ता है because of daycare program. जितने आएंगे हमें staff बढ़ाना पड़ता है ना, और facilities बढ़ानी पड़ती हैं. एंड आईपीडी में ऐसा नहीं होता, क्योंकि आप अपने तरीके से पेशेंट को रख लेते हो पूरे दिन. सो प्रेशर बढ़ने के साथ साथ स्टाफ और इन सब का सैलरी भी बढ़ता चला जाता है. अगर इनकमिंग आती है तो आउटगोइंग भी एक्सीड करती है, मतलब लाइक ऐसा. चलिए, सो आई ऑलवेज चैट द मोर यू गिव द मोर यू रिसीव, तो ये काम करता है, लाइक इट्स 100% काम करता है ये. Because in Bangalore, Jindal naturopathy clinic is center is there. It's a huge, it's a business kind of thing. For a simple package, it costs around 40,000 to 50,000 per 10 days. Mm-hmm. My nearby flat members, donong de jate. So it's a pakka business oriented, but you individually are running in Lucknow. It's a really admirable. I am admiring you, ji. Great, ji. Yes. Great. 10 days, 40,000 है, और I मैं मेरा package है. My package is 10,000 to 12,000 for a month, and oh. I will give. I give much more treatment therapies. Like acupressure, one part of mud therapy, fomentations, 1.5 to 2 hours, like servicing, like much more treatment. If okay. I recommend any person to Jindal or any jagah, to wo aake bolte hai, madam, usse zyada knowledge aapko hai, right? Big bus kya hai, wahan residential hai, rehne ko mil raha hai, to insan stress free hai, to usko thik lagta hai. And bahut zyada costing khane ki nahi aati hai. There is no costing of food management because sprouts, soup, herbal tea, juices, like bahut maan le to bhi per day 200 rupees bahut maan le to bhi, hai na, isse zyada nahi aati. Yes, yes. So yes, chal raha hai, isse zyada Lucknow mein nahi denge log. People are not aware about health. Yes, in Jindal and all, extra you said everything, extra is colon therapy. So they are having one machine. So if patients are capable to do that process, they can clear the large intestine, that is colon therapy. I have also colon hydrotherapy in Lucknow. The cost is 3 lakhs. I have also colon hydrotherapy instrument. Oh, okay, ma'am. Okay. But the thing, the problem is ki the person who is come suffering from piles, hemorrhoids, fissure, and they didn't know ki wo suffer kar rahe hain, they are suffering from this disease, or rectum is fully
filled with fecal matter. So we have to do simple enema, through simple enema and local fomentation on stomach and via diet, approx 15 days, 10 days. Then after, we can advise colon hydrotherapy. So मेरे सेंटर में जितना उससे निकलना चाहिए कोलन हाइड्रोथेरेपी से इनकम वो नहीं निकलती बिकॉज 50% ऑफ पॉपुलेशन आर सफरिंग फ्रॉम क्रिटिकल केसेस दे आर नॉट नॉर्मल पर्सन ओके सो ये दिस इज द मेजर इशू ओके मैम दैट्स व्हाई आई डोंट पुट द कोलन हाइड्रोथेरेपी इन सिलेबस बिकॉज दिस इज नॉट द नॉर्मल फंक्शन Initially, you can do simple enema, through simple enema, which is much more beneficial than colon hydrotherapy. Colon hydrotherapy. You can commercially use kar sakte, 1500 per day charge leke. But we have limited, very limited patients for this. Ki, like, again, lena hai, humein fayda hua. Toh very limited. Because right now, in today's scenario also, the females are very much shy and they didn't agree for doing this, like enema also and colon also. Fear because of the, ki wo bahar nahi nikli na, to unko itna lagta hai ki ye pata nahi kaun si badi cheez hum karne wale hai aisa. To wo convince hi nahi hote. And agar convince ho bhi jaye, to unko itni badi badi ye problems hume baad mein dikhti hai. One of a patient who was suffering from cancer, so family lekar ke aayi ki stool nahi pass hua hai last from 3-4 days. So main bhi wahan thi, maine I tried to give colon hydrotherapy. So there is a huge blockage, fecal matter just wahi par ruka hua hai. Aapko andar pierce hi nahi kar pa rahe hum, pura hard stool. So हाउ कैसे हैंडल होगा कोलोन हाइड्रोथेरेपी या नॉर्मल एनिमा तो पहले हमने उनको एब्डोमेन को हॉट एंड कोल्ड फर्मेंटेशन मड थेरेपी वगैरह दे करके वाटर इनटेक पिला के लेक्सेटिव पिला के थोड़ा लूजन अप करेंगे जब रेक्टम में थोड़ा स्पेस बनेगा देन वी विल है ना द एनिमा ट्यूब कैथेटर और कोलोन विल गो इन साइड द एनस राइट ना तो ये सारी चीजें एक हेल्दी बींग के लिए तो बहुत अच्छी हैं वेट लॉस प्रोग्राम और हेल्थ वाइज जो डिजीज्ड पे काम कर रहे हैं बिकॉज आई एम नॉट अ वेलनेस कोच मैं अपनी जो इमेज है लखनऊ में लास्ट 20 इयर्स से लाइक वेलनेस कोच नहीं बना पाई आई एम नॉट अ गुड वेलनेस कोच बल्कि मेरा काम वही है बट क्योंकि फाइलें देखना और डिजीज पे काम करना मेरा पैशन था तो मेरे पास लोग फाइलें लेके ही आते हैं राइट बहुत नॉर्मल लोगों के लिए बहुत सारी स्ट्रेटजी बनाते हैं हम आई ट्राई टू इन्फ्लुएंस पीपल बट पीपल आर नॉट इन्फ्लुएंस बाय माय टॉक और समथिंग डिजीज्ड पे लेके आते हैं तो पॉपुलैरिटी मेरी थोड़ी डिजीज पे ज्यादा है डिजीज मैनेजमेंट पे ज्यादा है वेलनेस भी अच्छा काम करती है बट वेलनेस की शायद फंडामेंटल्स स्ट्रेटजी मार्केट अलग तरीके की है जो मैं कैप्चर नहीं कर पाती जब तक वो बीमार नहीं होते मेरे यहाँ नहीं आते जबकि मैं चाहती हूँ कि वो वेलबींग के लिए भी आए राइट तो वेलबींग की जो मार्केट है उसमें कोलोन मेडिसिन इन सब का अच्छा रोल है और उससे आप अच्छा अर्न करते हैं है ना सो इधर इधर ये प्रॉब्लम है सो हमने एयर थेरेपी एंड वी गो थ्रू फॉर स्पेस थेरेपी क्लियर एंड हाइड्रोथेरेपी है ना There are a lot of many small therapies which you can implement to the any type of person or disease and you can get a 100% result. But the patience is compulsory. You know? So the good naturopath wo hai jo achhi counseling kar sake. जो पेशेंस बंधा सके तुरंत तो फायदा हो भी जाता है कभी कभी नहीं भी होता है तो आपको अच्छी काउंसलिंग करनी आनी चाहिए पेशेंट ठीक हो जाएगा पेशेंट को वेट कर मतलब रोकना आना चाहिए आप पहले दिन से उसको कमिटमेंट मत करो कि ऐसे ऐसे छुट्टियों में ठीक हो जाएगा नहीं हमारे यहाँ जो चीज छुट्टियों में ठीक होती है हम उसका वीडियो कभी नहीं बनाते बिकॉज वो हमारी ट्रस्ट को जितनी तेजी से बढ़ाएगा ना उतनी तेजी से ब्रेक कर देगा वो ज्यादा खतरनाक है ना जितनी तेजी से आप टॉप पे पहुंचते हैं अगर बहुत शॉर्टकट लेते हैं तो उतनी तेजी से आप नीचे गिरते हैं तो मैं कभी भी ऐसे मैंने दबाया अरे मैडम
तो बिल्कुल गर्दन ठीक हो गई, मैं ऐसा वीडियो कभी भी नहीं बनाती. बहुत बार ऐसा होता है, मैनी टाइम्स, कि पेशेंट ने मैंने दबाया और उसने कहा अरे ये तो बिल्कुल ठीक हो गया. आई नो कि ये शॉर्ट मैसेज है, फिर प्रॉब्लम आएगी बाद में जब अगला आया व्यक्ति इसी एक्सपेक्टेशन से आएगा और नहीं ठीक होगा, क्योंकि बिकॉज ऑल द अदर पर्सन सफरिंग फ्रॉम अदर मैनी और डिजीजेस, है ना. लाइक सिंपल नी पेन इज अ नी पेन और समटाइम्स इट्स अ लंबर पेन ऑल्सो, है ना. लंबर पेन ऑल्सो क्रिएट्स अ 60% कवर्स द नी पेन. सो इन दैट केस देयर इज वी कैन डू द ट्रीटमेंट ऑन लंबर एंड नी ऑल्सो. So in 60% population, there is a back nerve also which affect the knee pain. So अलग अलग व्यक्ति में अलग अलग problems हैं. तो हम ऐसा नहीं कह सकते कि हम एक ही तरीके से हर किसी को फायदा पहुंचा सकते हैं. आगे आते हैं, आज का topic है mud therapy. Tomorrow's topic is एक्यू मेसोथेरेपी, एक मसाज थेरेपी है जो आनी चाहिए. उसका थोड़ा मोड़ा रिफ्लेक्शन कि हम हाथों का कैसे करें, पैरों का कैसे करें, स्पाइन का कैसे करें, वो हम वीडियो के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करेंगे. एंड नेचुरोपैथी द अप्रोक्स 20 डिजीजेस इन शॉर्ट नेचुरोपैथी का एक पीपीटी है, वो मैं आपको पढ़ दूंगी. तो वो सारा का सारा है कंटेंट वही जो हमारे पास है, जो आप पढ़ चुके हैं, बट एक जगह कंपाइल मिल जाएगा कि सर्वाइकल में कीवर्ड क्या है, कि हम क्या ट्रीटमेंट दें, ना. व्हाट इज द ट्रीटमेंट बेस्ट फॉर सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, व्हाट इज द ट्रीटमेंट बेस्ट फॉर लो बीपी, हाई बीपी, ओबेसिटी, नेचुरोपैथी मैनेजमेंट. तो इतना कंटेंट है जो मैं आज और कल में आपको कवर करूंगी. ओके. देन आफ्टर आपका एक एग्जाम देना होगा, उसके बाद अगर आप कोई चाहेंगे क्वेरी तो होली के बाद हम लोग एक सेशन रख सकते हैं. कोई अगर कंटेंट पूरा हो गया, एग्जाम दे दिया, कुछ ऐसा क्वेश्चन है तो एक सेशन हम लोग बाद में रख सकते हैं, इंटरेक्टिव सेशन. ओके, बताएं चंद्रमौली जी, यू वांट टू आस्क एनीथिंग? मैम, आफ्टर कंप्लीशन ऑफ दिस कोर्स एग्जामिनेशन इट्स अ इंटरव्यू टाइप ऑफ हाउ वी आर रिटन एग्जामिनेशन. Okay, ma'am. So after very easy. अगर आपने मेरा ध्यान से सुना है तो आप सब कर पाएंगे. ओके मैम, ओके, थैंक यू. सो स्टार्ट कर, हाँ बताएं. हिंदी पीडीएफ भी मिल जाएगा जो अभी मिले हैं सारे नोट्स. किसका पीडीएफ? जो नोट्स दिए गए हैं प्रोवाइड हैं, तो इंग्लिश में है, खैर उससे दिक्कत नहीं है. पढ़ाने के बाद देखता हूँ तो समझ में आता है, पहले देखता हूँ तो नहीं समझ में आता है. बिकॉज हिंदी की टाइपिंग बहुत टफ हो जाती है, तो मैंने कुछ तो कोशिश की है. मैं अगर होंगी मेरे पास तो मैं भेज दूंगी, क्योंकि कुछ लोग बहुत ही स्टबर्न थे कि उनको सिर्फ हिंदी आती है. तो मेरा मन भी था कि अपनी मातृभाषा है तो मैंने कोशिश की है, पर ये ज्यादा पढ़ाती हूँ तो ये रनिंग है, कहीं शायद पढ़ी है तो मैं दे दूंगी. वैसे तो आपने अच्छे से समझा है, ठीक है. सो पहले हम समझते हैं मड थेरेपी. मड थेरेपी कहाँ से आई? इनसाइड अवर मड, ठीक है. वी कैन यूज अ थेरेप्यूटिक मड बाय डिगिंग द मड अप्रोक्स 3 feet बिलो द अर्थ, मतलब अपनी ग्राउंड लेवल से 3 feet नीचे की मड हम थेरेप्यूटिक यूज के लिए यूज करते हैं. तो फर्स्ट वी डिग द मड अप्रोक्स समहाउ 1 mug, 2 mug हमने निकाल ली एंड लेट इट इन ड्राई सनलाइट में छोड़ दिया लगभग 6 to 8 hours. When it will complete dry, soak it the whole night. एक रात उसको भिगो दिया पानी में और तब अगले दिन वो हमारे इस्तेमाल के लिए तैयार है. Mud contains many minerals like sodium, molybdenum, magnesium, iron, copper, जो हमें ट्रेसेस में चाहिए. ऐसे मिनरल्स हमारी मड में हैं जो वी नीड टू इन ट्रेसेस अमाउंट, वेरी वेरी माइन्यूट अमाउंट, बट
we don't have any type of medication or food जिससे हम इसको पा सकें, हमारे पास नहीं होता. तो मट एक ऐसी चीज है जिसके द्वारा हम अपनी इन सब चीजों को एब्जॉर्ब करते हैं. व्हाट इज द साइंस बिहाइंड दिस? व्हेन वी पुट द मड ऑन अवर स्किन, सो वाया ऑस्मोसिस, सुनिए ऑस्मोसिस, लाइक किशमिश जब हम पानी में डालते हैं तो हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मिनरल्स ट्रेवल करते हैं ना. तभी तो हाई कॉन्सेंट्रेशन जो हमारी किशमिश रेजिन्स में मीठापन है वो पानी में आ जाता है. तो मिनरल्स का फ्लो हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ होता है, और ऑस्मोसिस के थ्रू जब हम उसको सोक करते हैं 4-5 घंटे के लिए तो पानी मीठा हो जाता है. राइट, द वॉटर इज शुगरी है ना, बिकॉज ऑफ द ऑस्मोसिस. सो हियर इज ऑल्सो मिनरल्स विच द मड कंटेन्स penetrates through the skin and nourish our body. ठीक है, within a 20 to 30 minutes, 20 से 30 मिनट में हमारी स्किन के थ्रू, ऑस्मोसिस के थ्रू, क्योंकि यहाँ पे मिनरल्स ज्यादा हैं और स्किन में मिनरल्स कम है. स्किन मतलब वही स्किन के अंदर जो ब्लड कैपिलरीज हैं, तो उसके थ्रू हमारी बॉडी को मिनरल रिच करता है. दूसरा बेनिफिट क्या है, एंड ये किसमें कैसे आते हैं ये मिनरल्स? How the mud contains the minerals? Because of earthworm and many small creatures secretes fecal matter and saliva. Right? So the mud contains the variety of nutrient minerals. And second property mud ki cooling effect dene ki hai. The mud always give a cooling effect to a particular organs जहां पे भी हम मट को implement करते हैं. तो कहीं की भी body की heat को absorb करने का power रखती है मट. ठीक है, अब इसको हम किन किन बीमारियों में और कैसे कैसे implement करते हैं. ठीक है, minimum time 20 minutes, maximum 30 minutes. 20 से 30 minute के बीच में हमारी body को मतलब भर का nutrition मिल जाता है. ठीक है, so सबसे पहले हम पहले सीख लें, फिर एक पीपीटी के थ्रू हम आपको समझा देंगे, नहीं तो आप पीपीटी खोलेंगे तो व्हेन यू ओपन तो यू गॉट ऑल द इंफॉर्मेशन. वी हैव अ ट्रे लाइक दिस. ठीक है, दिस इज द फाइबर ट्रे और एनी टाइप ऑफ ट्रे यू कैन यूज, लाइक सोहन पापड़ी का डिब्बा प्लास्टिक का, राइट, वो भी आप यूज कर सकते हैं, जो कि यहां से 1.5 inches एटलीस्ट गहरा हो, फ्लैट ना, है ना. तो हमें थोड़ी सी हेल्दी और मोटी थिक मड बनाने को मिल जाएगा. राइट, सॉरी. नाउ यू नीड टू अ स्मॉल कॉटन क्लोथ, अ पीस ऑफ कॉटन क्लोथ, जस्ट इस पे बिछा दें. And I have this mud, right? जो कि 3 feet below sun में सुखाई हुई. अगर इसमें pebbles हैं या कोई भी तिनका है, twig वगैरह, उसको हम निकाल देंगे या फिर छान लेंगे अच्छे से. हमें साफ mud चाहिए. We need to pure mud because of it creates a rashes or anything else to your skin. So it should be pure and clean. सो देन सोक किया हुआ इसको रात में और सुबह भी ये तैयार है. राइट, सो अभी अगर हम इसको देखें, जैसे अभी इसमें थोड़ा थोड़ा कुछ मिलेगा तो हम निकाल भी सकते हैं, बट अभी हम लाइक राइट नाउ पढ़ा रहे हैं. सो आप देखेंगे कि ये ऐसी है ना, बहुत गीली है ना, इसकी कंसिस्टेंसी लाइक बहुत गीली नहीं है, बहुत सूखी भी नहीं है. हाँ, रात में व्हेन वी सोक्ड वाटर द होल नाइट, तो यू गॉट दिस टाइप ऑफ मड. सो यू कैन पुट मड ऑन दिस ट्रे. हाफ इंचेस और 1 inches थिकनेस, ठीक है, 1/2 to 1 inches. तो दैट्स वाई द जो ब्रॉडनेस है ना, इसकी गहराई, उस पर आप अच्छे से इसको फिक्स कर पाएंगे.
so you can fill this hole. Okay, what is the exact position of applying the mud on stomach? Theek hai, just select the center of navel, like hydrotherapy. Center of navel, four fingers up, four fingers down, four left, four right. At least minimum area ये cover करेंगे, ठीक है? तो अभी क्या है ये थोड़ी सी ऐसे गंदी गंदी सी दिख रही है, right? ऊंची नीची दिख रही है. तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? हमने थोड़ा सा पानी लिया और इसको ऐसे चिकना कर दिया. If you want to wear gloves, you can wear, right? You can wear. Or you should wear. It's a good habit. Or so you can get now this. Okay? So ये दिखने में अच्छी है because जब आप इसको surface से touch करेंगे ये है ना, तो ये अच्छा सा feel देगी. वो ऊंची नीची थी, ऐसे ही रख दिया था. तो अभी जब इसको हमने चिकना कर दिया, तो अब जब हम बॉडी पे डालेंगे तो आपको, पेशेंट को भी गुड फील होगा, राइट? अब मान लीजिए अब आपको सीखना है ना, प्रैक्टिकल तो समझना पड़ेगा इसको, हाँ, क्योंकि किसी की बॉडी को अभी ऐसे नहीं खराब कर सकते. सो इमेजिन दिस इज द नेवल, राइट? अभी ये हमारी क्लास टेबल है, तो इसपे मान लीजिए ये नेवल है, ये मान लीजिए सेंटर हमने नेवल ले लिया, ठीक है? तो अब हम नेवल से फोर फिंगर्स बिलो इस ट्रे को रखेंगे. वी पुट दिस ट्रे बिलो नेवल, फोर फिंगर्स बिलो. नेवल पे नहीं रखेंगे, फोर फिंगर्स बिलो रखेंगे. तो ये नेवल इस पे आ जाएगा. व्हेन वी फॉल दिस, जब हम इसको पलटेंगे तो ये नेवल इस पे आ जाएगा ना. बिफोर दिस, इफ अ पर्सन इज लाई डाउन स्ट्रेट ऑन दिस टेबल, so first we put a towel clothes four fingers above the navel and one more four fingers below the navel in the lower or pant na, right? because kharab na, to jahan par humne yahan par usko ye lagaya, maan lijiye hai na, ye lower mein lagaya uska towel, ha? to towel pe navel se four fingers below hum aise rakhenge tray ko और ऐसे पलट देंगे, राइट? अब जब हम इसको उठाएंगे और इसी इस कपड़े को वापस पलट देंगे, उसका शर्ट भी ऐसे ही आ जाएगा, राइट? सो अगर हम इसको ढका रहने देंगे तो ये इतनी बढ़िया सी प्लेट आपके नेवल पे है, सेंटर ऑफ नेवल, फोर फिंगर्स अप डाउन. अगर आप इसको उठा के रखते तो नहीं रख पाते, यू कांट डू. आप ऐसा ऊंचा नीचा मत लगा सकते हैं, बट इतनी अच्छी सी बनी हुई आप इसी तरह रख सकते हैं कि ट्रे को पलट दीजिए. विद इन 30 मिनट्स द स्टमक हीट से ये हीट हो चुका होगा, तो जितना लूज ये चिपका हुआ था ये पूरी आप ऐसे ही उठा पाएंगे. ये तो दिस इज द ग्लास, सो एब्जॉर्प्शन नहीं है इसमें, हाँ, तो ये ऐसी की ऐसी है कि चिपकी हुई रहेगी. बट इफ यू इफ देयर इज अ बॉडी, सो बॉडी हीट से ये पूरा छूट जाता है, तो आप इसको इजिली पूरा ऐसे उठा सकते हैं, है ना? ऐसे पूरी एक साथ उठ जाएगी जब आप पेशेंट पे उठाओगे. और इस मट को हम रीयूज नहीं करते, दिस इज इंपॉर्टेंट कि इस मट को हम रीयूज नहीं करते. इफ वी नीड टू रीयूज जस्ट लेट इट, मतलब लेट इट ड्राई इन सनलाइट फॉर 3 to 4 days, देन यू कैन सोक इट ओवरनाइट, देन यू रीयूज. प्रेफरेबली तो रीयूज नहीं करना है. अगर आपको करना ही पड़े, मान लीजिए ऐसी जगहों पर है जहां पर मट की अवेलेबिलिटी नहीं है, तो एटलीस्ट मट का कूलिंग इफेक्ट आपको जरूर मिलेगा. जर्म्स तो चले गए, एक बार जब हमने रखा तो जितने न्यूट्रिएंट थे वो बॉडी में पेनिट्रेट कर गए, अब उस मट में नहीं है. बट मट ने जो इनहेरिट किया बॉडी से टॉक्सिन्स, उसके लिए आप उसको जर्म फ्री करने के लिए सनलाइट में रख सकते हैं. तो मट के न्यूट्रिएंट तो नहीं मिलेंगे अगली बार रखने में, बट हाँ कूलिंग इफेक्ट से आपको जितनी बेनिफिट मिल सकते हैं वो मिलेंगे. सो दिस इज फॉर इंडाइजेशन, कॉन्स्टिपेशन, गैस्ट्राइटिस, एसिडिटी, अल्सर, अल्सरेटिव कोलाइटिस. वी यूज दिस kind of mud pack for acidity,
अल्सर्स, अल्सरेटिव कोलाइटिस, कॉन्स्टिपेशन, एंड फीमेल डिजीजेस, डिसमेनोरिया वगैरह उसमें भी देते हैं फीमेल डिजीजेस. नाउ अब हम आते हैं, अभी हम सब गंदा कर ही लें. जब पाइल्स या फिशर है, ब्लीडिंग पाइल्स है एनाल डिसऑर्डर्स में, सो हम एक मड की पुलटिस बनाते हैं, लाइक वी मेड अ पुलटिस ऑफ मड. सो लाइक पुलटिस ऑफ मड, सो इन दिस मड शुड बी लाइक ऐसी होनी चाहिए जिस जस्ट क्ले लाइक, जैसे जिससे हम कुछ बनाते हैं ना, तो बहुत लूज नहीं हो सकता वो, लाइक डव. सो इसको हम मेक दिस टाइप ऑफ फिगर, ठीक है. सो वी ऑलवेज यूज द स्किन ऑफ बैक, नीज और फुट और स्टमक लाइक दिस. If we want to take give mud on eyes or genital organs or any open pore, तो we can use a cotton cloth. अभी क्या था, skin mud से touch कर रही थी ना, the stomach skin touches directly to the mud. But for anal diseases, for eyes, we never use a direct contact, है ना. So that हमने ये बनाया. And we can use our thin marking clothes, thin marking white cloth, and put it like this. And now we need a chair or hard stool. Put it like this, and the person who is suffering from anal diseases just spread buttocks, and ये portion anus पे आना चाहिए. ठीक है, सो ऐसे बैठ जाएगा, है ना, विल सिट लाइक दिस. दिस इज एनस, तो एनाल स्फिंक्टर एंड ऑल द नर्व्स एंड मसल्स हील थ्रू इनडायरेक्ट कॉन्टेक्ट, है ना. सो उसके थ्रू ये हील होता रहेगा. दूसरी बार में हम उसको कोल्ड वाटर हाइड्रोथेरेपी हिप बाथ एडवाइस कर सकते हैं, एंड लोअर एब्डोमेन पे भी मड दे सकते हैं. तो अब चारों तरफ से हम उसकी हीलिंग करना शुरू करते हैं. सो देन विल गुड गुड रिजल्ट, है ना, वी विल गेट अ गुड रिजल्ट. तो दिस इज फॉर एनाल डिजीजेस, पाइल्स, डिसमेनोरिया, लाइक एनीथिंग. हाँ, वन मोर, इफ वी नीड टू डू आई मड पैक फॉर आई ईचिंग, इरिटेशन और टीयरिंग काइंड ऑफ, ये तो बहुत कॉमन है, इट्स वेरी कॉमन कि ईचिंग हो रही है ना, कुछ भी हल्का सा इन्फेक्शन हो गया, रेडनेस है, आईसाइट वीक में भी दिस इज वेरी, वी गेट द गुड रिजल्ट, बट द ट्रस्ट होना चाहिए. तो उसके लिए वी नीड अ स्मॉल फेयर क्लोथ, साफ नीट एंड क्लीन क्लोथ, स्प्रेड इट. इसके लिए हम इस मड को थोड़ा पतला स्प्रेड इट एंड लाइक सो इसको ऐसा हम पतला बिछा लेंगे एंड फोल्ड इट. ठीक है, तो अभी इधर से ये आईज पे मड पैक ऐसे रखेंगे. ठीक है, अगर ये आपको थोड़ा सा हीट लगता है तो आप इस पे हल्का सा पानी स्प्लैश कर दीजिएगा, तो ये इधर भी नमी बनी रहेगी. ठीक है, मुल्तानी मिट्टी का भी हम इसको पेस्ट बना के कपड़े के अंदर लगा के ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे आपके डार्क सर्कल्स, कॉन्सेंट्रेशन, आईसाइट वीक, ईचिंग, इन सब में बहुत आराम मिलेगा. एंड अगर आप इसको ब्रॉड बनाते हैं, थोड़ा चौड़ा ब्रॉड, है ना, थोड़ा डबल, तो फोरहेड भी कवर करता है और ये भी, तो आपका ब्लड प्रेशर मैनेजमेंट ये सब भी होता है, बहुत अच्छे रिजल्ट है. छोटा सा टिप है, बट आप अगर देना शुरू करेंगे तो हमारी क्लिनिक में 3-4 बार में ही पेशेंट कह देता है कि लाइक टीयरिंग में, ईचिंग में, इरिटेशन में बहुत आराम है, वो तो पूरी तरह ठीक ही हो गया. तो आप ये मुल्तानी मिट्टी से भी कर सकते हैं, बिकॉज दिस मड अवेलेबिलिटी इज वेरी टफ इन टूडेज सिनेरियो.
वी कैन ऑल्सो परचेज, है ना, हमें हम परचेज ही करते हैं, वी परचेज दिस मड लाइक पूरा पूरा डाला, होल डाला एंड वन बोरी बोरी लाइक मैन पावर चाहिए, धूप में डाला, फिर हमने उसको छनवाया, फिर रात में भिगोया, फिर सुबह दिया. लाइक इट्स अ टफ जॉब, लेकिन रिजल्ट्स अच्छे हैं. अगर आप ऐसी जगह पे हैं तो आप मड का बहुत अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं. वन मोर थिंग, व्हेन द पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम डिप्रेशन, एंग्जाइटी और नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर, तो वी कैन यूज मड फॉर डीजनरेटिव पर्पस. सो स्प्रेड वन अगेन क्लोथ. सो अभी आइदर हम स्पाइन पे मड को ऐसे ही स्प्लैश कर दें, है ना, ऐसे ही थोड़ी सी जगह पे, और उसको किसी कपड़े से ढक दें. दिस इज द वन वे. एंड सेकेंड इज कि आपने एकदम उसी तरह से अच्छे से एक हाफ पोर्शन में बनाया, थोड़ा सा थिक, अगेन इस पे थोड़ा सा आपने पानी लगा लिया. ठीक है, सो अभी हम क्या करेंगे, अब ये अगर स्पाइन है, है ना, दिस इज द स्पाइनल कॉर्ड, तो थोड़ा साइड में रख के हम इसको ऐसे गिरा देंगे, एकदम सेम टेक्निक. तो अगेन स्पाइन पे खूब अच्छा सा आपका ये पूरे स्पाइनल कॉर्ड पे नेक टू टेल बोन, अगर ये स्मॉल है तो एक और बना लेंगे और फिर नीचे लगा देंगे. सो क्लिनिक में तो हम ऐसा ही देते हैं और बड़ा गुड फील आता है क्योंकि इसमें चिकनापन आ जाता है ना, स्मूथ, तो ये अच्छे रिजल्ट देता है. वन मोर थिंग इज नी पेन में हम मड का लेप कर देते हैं ऐसे और धूप में बिठा देते हैं. तो क्लिनिक पे तो मैं ऐसा नहीं देती, बट समटाइम्स पीपल आर सफरिंग फ्रॉम ऑस्टियोआर्थराइटिस, आई कैन एडवाइस वेरी ओपनली लाइक कीप ए लेप, मड का लेप एंड सनलाइट में बैठे हैं 20 मिनट्स. सो अपने आप ही जो क्रिस्टल डिपोजिशन है, स्टिफनेस है, वो धीरे धीरे रिड्यूस ऑन होती है. ठीक है, एंड वन मोर थिंग इज इन स्किन डिजीज वेयर देर इज नो एनी काइंड ऑफ क्रैक, कोई भी ऐसे मतलब गहरे घाव नहीं होने चाहिए. जैसे आप डायरेक्ट स्किन पे ऐसे लगा रहे हैं तो यहाँ पे अगर कटा होगा तो इन्फेक्शन होने के चांसेस हैं. उस केस में आप एक्जिमा में, जैसे वी कैन गेट अ गुड रिजल्ट इन एक्जिमा, बट इन द ड्राई स्किन इफ वी हैव अ वेरी मतलब कट है, बाउंस है, तो हम उनमें इस कपड़े के ऊपर ही मड दे सकते हैं. जैसे कोई बाउल है, कोई कोई फोड़ा है, एब्सेस, वो फूटना चाह रहा है, नहीं फूट रहा, बहुत पेनफुल है, तो हम उस मड को इस कपड़े में करके, ठीक है, ऐसे बांध सकते हैं, पर टच नहीं कर रहा, ठीक है, तो भी वो फायदा पहुंचाएगा. तो समटाइम्स ऐसा कर सकते हैं, बट जब आपका घाव खुला हुआ हो, ओपन वाउंड पे नहीं देंगे मड को, कभी भी डायरेक्ट नहीं देंगे. ठीक, सेकेंडली क्या कर सकते हैं, पूरे मड को अभी हमने जो कराया, जैसे हमारे यहाँ क्लिनिक में मार्च टिल अक्टूबर हम एक मड बाथ देते हैं, तो इसको हमने थोड़ा लिक्विफाई कर लिया, थोड़ा गीला कर लिया, और इसमें हनी, रोज वाटर, एलोवेरा जेल फ्रेश निकाल करके और खूब अच्छे से इसको मैशअप कर लिया और होल बॉडी पूरा लगाया, पूरे क्लोथ्स हटा के, थोड़ी जेनाइटल ऑर्गेन्स और आईज छोड़ करके, नोज छोड़ के, हेड टू टो पूरा, सो द होल बॉडी, एंड सिट इन सनलाइट अप्रोक्स 20 मिनट्स मिनिमम, 20 to 40 मिनट. जब पूरा सूख जाए, ड्राई हो जाए, देन यू कैन गो फॉर बाथ. एंड दिस इज ड्राई, तो यू कैन यूज अ स्पॉन्ज एंड स्लाइट पानी डाल डाल के आप उसको थोड़ा रब करेंगे और फिर आप बाथ करेंगे. तो इसको हम कहते हैं सेलुलर बाथिंग. जैसे लगता है जैसे हमने कभी नहाया ही नहीं, ऐसा मेरे पेशेंट्स भी बोलते हैं, और वो हस्बैंड वाइफ और फैमिली पूरी बुक करते हैं मड बाथ के लिए. सो हम लाइक देर इज नो अ फैसिलिटी ऑफ पूल, बिकॉज द प्यूरिफिकेशन पूल इज वेरी डिफिकल्ट, आइदर वाटर आइदर मड,
बिकॉज पर्सन डिफिकेशन और यूरिनेशन भी करते हैं ना, ऐसा नहीं हो सकता कि एक नॉर्मल ह्यूमन बींग बहुत सोफेस्टिकेटेड तरीके से, एंड जो जर्म्स आपकी बॉडी के आए वो दूसरे को भी इन्फेक्ट कर रहे हैं, इतने बड़े पूल को साफ करना इम्पॉसिबल है। आपने उसी में मड मिलाई पर पूरी मड को पूरा खाली किया, ऐसा नहीं हो सकता, है ना। सो हमने हमेशा ही यही प्रेफर किया कि बहुत सारा मड आपको जैसे हाफ किलोस बनाया, 500 किलो हाफ ग्राम्स का, तो वो मुल्तानी मिट्टी यू कैन यूज, और यू कैन यूज दिस काइंड ऑफ मड, पर बहुत ही साफ छनी हुई, तो यू कैन यूज मुल्तानी मिट्टी इन दिस, हनी है, लेमन है, आपका एलोवेरा जेल है, रोज वाटर है, नीम का पानी है, राइट। नीम की पेटल्स को आपने रॉ पीस दिया, ग्राइंड इट एंड पोर इट दिस इन दिस, तो नीम वाटर भी डाला हमने स्किन डिजीज के लिए, एंड देन यू कैन यूज द होल बॉडी इन योर होल बॉडी फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड। जस्ट अगेन यू कैन ड्रेस अप लाइक अ स्मॉल नाइटी स्लीवलेस और इन शॉर्ट स्कर्ट लाइक एंड सिट इन सनबाथ, और देन आफ्टर यू कैन टेक शावर। सो क्या होता है कि जब ड्राई हो जाता है तो हम धीरे धीरे उसको छुड़ाते हैं, और तब जब हम ठंडे पानी से नहाते हैं तो एक्चुअली एक एक सेल तक में सिस्टम हो रहा है। ऐसा थोड़ी कि हम डेली एक दो मग पानी डालते हैं और चल जाते हैं, वो कोई बात ही थोड़ी है, वो तो इंटरनल तो ठंडक भी नहीं जा पाती है ना, वी कांट फील द इंटरनल कूलनेस। सो आप इसको लेके कभी देखना, घर में भी कर सकते हैं, सो तब आपका क्या आनंद है नहाने का, राइट। सो दिस इज ऑल अबाउट मड थेरेपी, जस्ट गिव मी 5 मिनट, ठीक है, इसको सब ओके मैम, प्लीज टेक योर ओन टाइम, ओके ओके मैम, थैंक्स अ लॉट मैम फॉर योर क्लियर कट एक्सप्लेनेशन विद प्रैक्टिकल वे, थैंक यू मैम, थैंक यू, थैंक यू।
So this is all about mud therapy. Okay, so PPT आपको forward करेंगे, आपको सारा कुछ मिल जाएगा with pictures. ठीक है. So अभी बचा हमारे पास acumasotherapy. Massage is the ancient word. जब हम इसको साइंटिफिकली करते हैं तो हमारे बहुत अच्छे रिजल्ट हमें मिलते हैं. एक्यूमेसोथेरेपी, एक्यू मतलब एक्यूप्रेशर, कुछ रिफ्लेक्शन. यू बोथ आर अनअवेयर ऑफ एक्यूप्रेशर और अवेयर और लिटिल बिट अवेयर. अवेयर ऑफ एक्यूप्रेशर, द रिफ्लेक्शन ऑफ अवर बॉडी इज इन अवर हैंड्स और फीट. ओके, सो इन केस ऑफ एनी प्रॉब्लम ड्यूरिंग स्पाइनल कॉर्ड, मतलब इन आवर स्पाइनल कॉर्ड, सो वी कैन यूज अ रिफ्लेक्शन, तो अच्छे रिजल्ट आते हैं. जहां पर हमें कंजेशन है, डिजनरेशन है, वहां पर हम आइदर गो फॉर मड थेरेपी और हाइड्रोथेरेपी फॉर नर्व्स को स्ट्रेंथन करने के लिए. कोल्ड वाटर हाइड्रोथेरेपी, आइदर हॉट एंड कोल्ड, आइदर हॉट, आइदर मड थेरेपी, बट वी डोंट यूज मसाज. ओके, because in any pain, in any pain or discomfort, you can use a fasting therapy or any kind of therapy. ये बहुत खूबसूरत बात है कि योग वालों को भी ये समझना चाहिए कि जब बॉडी फीवर में है या प्रॉब्लम में है तो आप उसको रेस्ट कराओ, थेरेप्यूटिक बिहेवियर हो आपका, ना कि एक्सरसाइज कराई जाए. ठीक है, द पर्सन नीड टू टेक रेस्ट via digestive system or mentally, like relax, complete relaxation, and go for therapy, therapeutic structure like fomentation, acupressure. Massaging is also exert karta hai body ko, hai na? Massage is the kind of exercise jo person khud nahi kar sakta to dusra vyakti aap pe karta hai. इसीलिए ओल्ड एज में व्यक्ति खुद योगा नहीं कर पा रहा, वॉक नहीं कर पा रहा, तो द काइंड ऑफ अदर पर्सन आपकी बॉडी पे करता है. क्या मोटो है, क्या उसका है कि वो ब्लड सर्कुलेशन को अच्छा रखे, जो हमारा एक्सरसाइज भी करता है. तो मसाज इज द सबसे ऐसी चीज है जो आपके ब्लड सर्कुलेशन को अच्छा रखती है और आपकी एक्टिविटी को बढ़ाती है. तो अगर कोई यूथ करता है तो स्किन को नरिश कराने के लिए कर रहा है. If old age person को हम एडवाइस कर रहे हैं तो थेरेप्यूटिकली उसे अच्छा करने के लिए, गुड हेल्थ के लिए एडवाइस कर रहे हैं. ठीक है, तो कोई भी डिजीज में हम सबसे पहले फोमेंटेशन, मड थेरेपी, इन सब का सहारा लेंगे, रेस्ट कराएंगे, डाइजेस्टिव सिस्टम को रेस्ट देंगे, जितना हल्का डाइट हम उसे प्रेफर कर सकें. ठीक है, एंड मेनली क्या, डिटॉक्स डाइट. क्या होती है वो, जितना हम एल्कलाइन फूड दे सकें, रॉ दे सकें, जूसेस, लिक्विड दे सकें और मैन गॉड मेड दे सके, है ना, मैन मेड नहीं. तो जितना हम लेस कुकिंग पे नॉर्मल हेल्दी चीजों को एडवाइस करेंगे, व्यक्ति उतना ठीक हो जाएगा, थोड़ा सा दिमाग लगा के बस, है ना. सो सबसे पहले हाथ में समझे, मोटा मोटा, दिस इज थंब, है ना, तो ये हमारा नेक है. एंड ये जो फोर फिंगर्स हैं, ये दो हमारी लेग्स हैं और ये दो हमारे आर्म्स हैं, दो हाथ और दो पैर, ये हमारा नेक. तो मोटी तौर पे हम किस चीज का इलाज करते हैं, द पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम सर्वाइकल स्पोंडिलाइटिस, तो हम इस पे मसाज करेंगे, है ना, लाइक दिस. तो जब हम फुल बॉडी मसाज स्टार्ट करें तो सबसे पहले हम हाथों को 3-4 तरीके से मसाज करें. दिस इज साइंटिफिक फास्टिंग. क्या करें, दीज आर द एनर्जी चैनल्स. दो उंगलियों के बीच में जो मुलायम हिस्सा है, मेटाकार्पल्स और कार्पल्स का, दीज आर द एनर्जी चैनल्स. ठीक है, तो हम इनको ऊपर से नीचे तक ऐसे लाते हैं हाथ को, है ना, थोड़ा ऑयल लगाएं या ड्राई मसाज करें, कोई दिक्कत नहीं, है ना. तो ये हम एनर्जी चैनल्स हैं, इनको करने से हमारी बॉडी की वाइटिलिटी, वी कैन इंक्रीज अवर वाइटल फोर्स, वाइटिलिटी ऑफ बॉडी. सो 5-5 टाइम्स ऊपर से नीचे हम इसको ऐसे लाएंगे. ठीक है, सेकंड, एक फिंगर को ही हम ग्रिप बना करके, आप भी करो, आप लोग प्रैक्टिस करो दूसरे हाथ से जो मैं बता रही हूं. इसको हमने वी हुक बनाया एक हाथ को, तो दूसरे हाथ को हम ऐसे, तो ये जो पॉइंट्स हैं हमारी उंगलियों के,
ये सारे मूव कर रहे हैं ना, नो नीड ऑफ एनी इंस्ट्रूमेंट हो रहा है ना, नीचे से ऊपर प्रेशर भी है और घुमा भी रहे हैं. तो 5-5 टाइम्स हम ऐसा नीचे से ऊपर लाएंगे, ठीक है, थंब ऑल्सो. तो कितना खुद से ही अच्छा लग रहा है, और अगर हम किसी का करेंगे तो अपना भी हो रहा है, अपना भी भला, दूसरे का भी भला. दिस इज गुड फॉर अवर सेल्फ ऑल्सो. तो पीछे नहीं हटना चाहिए. जब आप एक्यूप्रेशर करते हैं तो आपको बहुत खुश होना चाहिए, बिकॉज आपके पॉइंट्स अपने आप ही दब रहे हैं. ऐसा नहीं हो सकता कि आपको बेनिफिट ना हो एक्यूप्रेशर का. पीछे जब प्रेशर देते हैं तो दोनों साइड से, इधर से भी होना चाहिए या केवल बैक साइड से? नहीं, अभी तो हमने, हाँ ये वाले, हाँ आप आगे भी हाथ को प्रेशर दोगे तो अच्छा है. चैनल्स तो ये हैं, बट आप कुछ इस तरह से हाथ को रखिए कि पीछे भी हम जो थंब ले जा रहे हैं इस पे भी प्रेशर आए और इस पे भी आए, दोनों तरफ से आए, ठीक है. और अगर कोई ऐसे सामने बैठा कर रहा है तो वो जरूर थंब को ऐसे ले जा सकता है. कोई थेरेपिस्ट कर रहा है तब फिर पीछे प्रेशर नहीं आएगा. तो मेन पर्पस है एनर्जी चैनल्स को प्रेशराइज देना, ठीक है. सेकेंड हमने ये बताया, एंड थर्ड स्टेप जो वेरी मच इम्पॉर्टेंट, इस पे बुक्स भी हैं बहुत सारी, पार्क जो वो की ट्विस्टिंग थेरेपी, ठीक है. तो ट्विस्टिंग थेरेपी इज कि थंब नेल को साइड में पकड़ा और 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 दूसरे नेल को, इसको हमने साइड में पकड़ा है, नेल के साइड में, हाँ, और इसको ऐसे ट्विस्ट कर रहे हैं तेजी से. हाँ, नेल की साइड में पकड़िए, साइड में, यहाँ पे नहीं, यहाँ, ठीक है. और इसको ऐसे ऐसे ट्विस्ट करा है ना, हाँ. तो आप देखेंगे बहुत हद तक, जैसे कोई फेंट हो गया हो या कोई और प्रॉब्लम है, आपको नहीं समझ में आ रहा, आप उसके नेल्स को लेके ऐसे रब करना शुरू करो. एक को किया, दूसरे को किया, तीसरे को किया, बहुत सारे बीमारियों में आपको फायदा महसूस होने लगेगा इमीडिएट. जैसे सर्वाइकल है, आप इस ऐसे ट्विस्ट करो. वैसे तो सर्वाइकल में आपको नेक का ही यूज है, बट अब भी आप सारी भी करोगे ना तो भी आपको फायदा उसमें दिखने लगेगा पेशेंट में, ठीक है. तो यहां से हम मसाज की शुरुआत करेंगे, ठीक. तो तीन स्टेप्स ये जो हाथ में है वैसे ही इस हाथ में है और वैसे ही पैर में है, ठीक. फिर बात आती है लंबर पेन. सर्वाइकल हो गया, यहाँ पे हमने फोमेंटेशन किया और यहाँ का एक्यूप्रेशर किया, बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं. हाँ, यहाँ पर हमने इस तरह से मसाज करी तो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम का एरिया वर्टिब्रल यहाँ आई हमारी, ये नेक, ये फेस है. ये अगर नेक है तो ये हमारा फेस है ना, ये फेस है, ये फेस के पीछे का हिस्सा हेड है, ये हमारा थ्रोट है, लाइक दिस इज थ्रोट एंड दिस इज नेक पीछे से, ठीक है. तो हमारी प्रॉब्लम तो पीछे है. अगर हाँ टॉन्सिलाइटिस है तो आज ही एक पेशेंट थे तो उनको हमने यहाँ पर काली मिर्च बांध दी है ना, काली मिर्च, ब्लैक पेपर. तो ब्लैक पेपर्स ऐसे 3-4-5 रख के बांध दिए और उनको प्रेशर देने को कहा, ठीक है. पट्टी डालना चाहिए, ओके, टेपिंग कर दी उसको, ठीक है, ओके. वेट, ये चंद्रमौली जी, जी आप योगा टीचर जी? जी योगा, ओके ओके जी. इंडिविजुअली आप टेकिंग योगा क्लासेस डेली? नहीं डेली नहीं, अभी ऐसे दिल्ली में था तो वहां पे वीकली था, संडे टू संडे. इस टाइम पे मैं इलाहाबाद हूँ तो यहाँ पे तो नहीं अभी कर रहा. ओके जी, ऑनलाइन में क्लास है और ऑफलाइन में? जी ऑफलाइन ही कर रहा था यहाँ पे भी, लेकिन अभी ऑनलाइन अक्टूबर नवंबर में शुरू करने वाले. ओके, अच्छा. सो दिस इज पेपर टेप एंड दिस इज मेथी. हाँ, तो अभी मेथी की स्ट्रिप कहीं लगानी है मान लीजिए, तो ये हमारा थंब है. हाँ, अगर थ्रोट में टॉन्सिलाइटिस है तो इधर, अगर नेक में पेन है तो इधर, ठीक है, ये हिस्सा, क्योंकि ये मेरे हेड के पीछे का है और जस्ट इसके नीचे गर्दन के नीचे से यहाँ तक का इन्फ्लेमेशन है जो हाथों में जा रहा है, ठीक है. तो हमने इसको ऐसे पेपर टेप से चिपका लिया ऐसे. ये पहले मेथी को स्प्रेड किया टेबल पे या ट्रे पे,
टेप को ऐसे इस पे चिपकाया और ऐसे हमने थंब पे रैप किया, ठीक है। इसको हम और दूर तक ले जा सकते हैं, ठीक। ये बंदी रहने दी, कोशिश करेंगे कि इसको हम दोबारा ना बनाएं, 8-10 घंटे बंदी रहने दें, फिर थ्रो कर दी, है ना। देन अगेन न्यू बनानी है, इसको वापस से नहीं लगाना। इसी तरह काली मिर्च के दाने यहाँ पे टेप कर लिए, हाँ। इसी तरह ये जो हमारा बैक है, तो समटाइम्स सबसे ज्यादा फायदा किस चीज में, सर्वाइकल में। फिर अगेन जो नेजल लीकेज होता है, तो यहाँ पर सेंटर में जो नोज का एरिया है उस पर काले मिर्च एक ब्लैक पेपर एक लगा दिया, उससे भी बहुत फायदा, ठीक। सेकेंडली यहाँ पर बैक में मटर के दाने, है ना। तो ये अगर ये दो पैर हैं तो ये हमारा टेल बोन हो गया, और टेल बोन से नीचे जाएंगे तो ये हमारा थोड़ी से और नीचे तो कमर का L4-L5 हो गया। तो यहां से 1, 2, 3, 4 होल मटर चिपकाने से और उनको दबाने से आराम मिलता है, ठीक है। तो ये बैक नेक वाला, बैक लंबर वाला एरिया आ गया हमारा, हाँ, और ये सर्वाइकल वाला एरिया, ठीक है। तो ये मोटा मोटा है, तो जब हम मसाज कराते हैं तो द थिंग इज कि ऐसे कराने पे पैनिक होता है, किसी को भी हम ऐसे ही करा रहे हैं तो वो एक्यूप्रेशर है, ठीक है, फायदा होता है। पर जब आप द काइंड ऑफ मसाज शुरू करते हैं, तो आप जब ऑयल के साथ ऐसे पता भी है आपको और आप किसी को ऐसे टेक्निक से मसाज कर रहे हैं, तो उसको एक गुड फील आता है। एक तो मैन हीलिंग है ना, पर्सनल एक अटैचमेंट है, दूसरा मसाज का एक अपना प्रभाव है। तो हमने पूरी बॉडी की मसाज को पहले एक्यूप्रेशर कराएंगे हम, हाथों का, पैरों का, स्पाइन का और फिर हेड का, ठीक है। और फिर उसके साथ हम फिर 15-20 मिनट ऑयल मसाज, देन स्टीम बाथ और आइदर मड बाथ। जैसे गर्मियों में आप इतनी मसाज के बाद फिर मड बाथ एडवाइस कर देती हो, ठीक है, और ठंडियों में आप फिर उसके बाद स्टीम बाथ ले लें, है ना। सो ये इस तरीके से अभी मैं देख लेती हूँ, अगर स्लाइड शेयर हो जाती है तो अभी दिखा देती हूँ, नहीं तो मैं इसमें सेव करके रखूंगी, फिर कल आपको दिखाऊंगी। बताए मेथी पट्टी, हाउ मेनी आवर्स वी हैव टू डू पुट दैट पट्टी जी? मिनिमम 8 आवर्स। 8 आवर्स, ओके। And these are the knee. This is also effective. ये both legs हैं, तो legs का mid joint is knee. तो ये both knees में भी आप इस तरह की मेथी की पट्टी बांध सकते हैं, है ना। तो initial अगर inflammation है तो जरूर आराम मिलेगा, है ना। जब chronic है तो आप ये भी करो, fomentation भी करो, exercise भी कराओ, stretching भी, ठीक है। तो मैं देख लेती हूँ मेरे पास क्या क्या है, नहीं तो फिर कल हम इसकी सारे accumulate करके फिर आपको दिखाते हैं चीजें। शेयरिंग आपको क्या दिख रहा है, आप लोगों को स्क्रीन दिख रही है क्या मेरी? मेरी अभी तो सॉरी ओनली विजिबल जी, स्क्रीन इज नॉट कमिंग जी। चलिए कल पढ़ते हैं, कल सारी स्लाइड्स ही दिखाएंगे, ठीक है। काफी कुछ ब्रीफ हो गया है तो मसाजेस की स्लाइड्स ही दिखाएंगे आपको, ठीक है। ओके ओके, थैंक यू। सो अभी हम पीपीटी जितनी भी है आपको फॉरवर्ड कर देते हैं, है ना। ओके, सो प्लीज गो थ्रू, ठीक है। थैंक यू, थैंक यू, बाय।